और ये है रोलिंग मिल। रोलिंग मिल में ये हमारे जो माल डलता है ये है भट्टी, इसमें से गर्म होके जाता है और हम सीएनसी पे ये रोल बनाते हैं। इनके अंदर से ये माल जाता है, जो भी साइज हमें चाहिए हम इसमें पास निकाल देते हैं सीएनसी पे और उसी में ही इनका रोल माल बन के तैयार हो जाता है ना दोस्तों। जैसे कि पहले हम ये बड़े बड़े रोल बनाते थे और लेकिन अब हमारे पास दूसरी कंपनी के भी आए हैं छोटे वाले रोल। अब हम आज इनको चढ़ाएंगे मशीन पे इधर, फिर बनाएंगे। आपके पास वीडियो आती रहेगी रोज़, जुड़े रहिए। धन्यवाद।